छत्तीसगढ़ वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बोर्ड के पूर्व प्राण चड्ढा का कहना है कि 13 किलोमीटर दूर कोपरा डैम में हर साल देशी और विदेशी पक्षी इन दिनों बड़ी मात्रा में यहां आते हैं, जहां इनकी सुरक्षा के लिए वन विभाग की ओर से कोई इंतजाम नहीं किया जाता है। सुरक्षा के अभाव में पक्षियों के शिकार होने की आशंका बनी रहती है। कोपरा डैम के इस वीडियो में काले कॉमन कूट के साथ गैडवाल कॉमन पोचर्ड गॉर्गन पक्षी देखे जा सकते हैं। एक्सपर्ट का कहना है कि अभी कुछ प्रजातियों की पक्षियां यहां आनी बाकी है। इसके लिए उन्होंने कोपरा में पक्षी विहार बनाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए ताकि ऐसी प्रजातियों को संरक्षित एवं संवर्धित किया जा सके।